वेलकम स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था रिकर्सिव और रिकर्सिवली एनुमरेबल लैंग्वेजेस के बारे में। वी हैव लर्न डेफिनेशंस ऑफ देम एंड इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू लर्न देम इन मोर डिटेल। बिफोर वी मूव हेड, लेट अस रिवाइज व्हाट वी हैड लर्न इन द लास्ट सेशन। अ लैंग्वेज इज सेड टू बी रिकर्सिव इफ देयर एग्जिस्ट एटलीस्ट वन ट्यूरिंग मशीन विच होल्ड्स फॉर एवरी स्ट्रिंग, एंड द लैंग्वेज इज सेड टू बी रिकर्सिवली एनुमरेबल if there exist at least one Turing machine of the language. Here we do not bother whether that Turing machine holds for every string or not. And we have also seen that recursive languages are subset of recursively enumerable languages. अब इन दो languages को और detail में समझने के लिए हम कुछ questions लेंगे और उसके ऊपर से आपके जो भी doubts है, queries है, वो resolve करेंगे। The first question is, assume L is a recursive language and TM1, TM2, TMN are the Turing machines of language L. मतलब ये सारे set of Turing machines जो language L के जितने भी possible थे ये है। Let us choose a Turing machine randomly. Does it always halt? मैं कोई एक Turing machine randomly choose कर रहा हूँ, does TMI always halt? Now stop the video, try to remember or try to revise the definition of recursive language and get the answer. Here mujhe diya gaya hai that my language L is recursive. Ab language recursive hone ke liye condition kya hai? At least you must get at least one Turing machine which holds for every string. So what answer you got? The answer is may or may not be. I know that many of you might be confused that why the answer is may or may not be, why it is not yes. So to explain you that thing, concentrate on this diagram. This is the language L, और ये जो आपको Turing machines बताए गए, ये है Turing machine 1, ये है Turing machine 2, Turing machine 3 और Turing machine N. आपको यहाँ पर बोला गया कि language L है recursive language. रिकर्सिव लैंग्वेज है तो एटलीस्ट एक ट्यूरिंग मशीन ऐसा होना चाहिए जो सारी स्ट्रिंग्स के लिए होल्ड करे। तो यहां पर मैंने वो ट्यूरिंग मशीन लिया हुआ है, मान लो ट्यूरिंग मशीन 2, राइट। अब यहां पर क्या बोला गया, लेट अस चूज अ ट्यूरिंग मशीन रैंडमली। मतलब मैं रैंडमली मान लो ट्यूरिंग मशीन 3 पिक करता हूं और इस ट्यूरिंग मशीन के लिए क्वेश्चन पूछता हूं, डज ट्यूरिंग मशीन 3 ऑलवेज होल्ट? मेरा आंसर क्या आएगा? नो। अब मान लो मैं रैंडमली ट्यूरिंग मशीन 2 पिक करता हूं and I'm asking the same question, does TMI always halt? Does TM2 always halt? My answer is yes. Now as I do not know which Turing machine will be picked from this set of Turing machines, how can I say yes or no? And hence my answer is may or may not be. Samjhe? Let us move on to the next question. The question is same, just the language is changed. Here assume L is recursively enumerable language and TM1 to TMN are all set of Turing machines of that language, and choose any Turing machine randomly, does it always halt? So just stop the video, try to revise the definition of recursively enumerable language and get the answer. Here the answer is again may or may not be. आपकी language recursively enumerable है तो दो cases हो सकते हैं, या तो वो रिकर्सिव होगी या तो वो रिकर्सिव नहीं होगी। तो ये है पहला सिनेरियो कि आपकी लैंग्वेज रिकर्सिव है। अगर रिकर्सिव है और अगर रिकर्सिव है तो एटलीस्ट एक ट्यूरिंग मशीन ऐसा मिलता है जो सारी स्ट्रिंग्स के लिए होल्ड करेगा। अब इनमें से मैं कोई भी ट्यूरिंग मशीन रैंडमली पिक करूंगा एंड इफ आई आस्क द क्वेश्चन डज इट ऑलवेज होल्ड, माय आंसर विल बी मे और मे नॉट बी, जस्ट एज द सेम सिनेरियो वी हैव सीन इन द प्रीवियस स्लाइड। और दूसरा सिनेरियो क्या हो सकता है कि मेरी लैंग्वेज रिकर्सिव नहीं है। अगर रिकर्सिव नहीं है तो मुझे एक भी ट्यूरिंग मशीन ऐसा नहीं मिलेगा कि जो सारी स्ट्रिंग्स के लिए होल्ड करेगा। तो अगर ये सिनेरियो मैं लेता हूं और ये क्वेश्चन पूछता हूं, माय आंसर विल ऑलवेज बी नो। लेकिन यहां पर ये वाला जो अगर सिनेरियो है तो मेरा आंसर आएगा मे और मे नॉट बी। नाउ आई डू नॉट नो, आई ओनली नो दैट माई लैंग्वेज एल इज रिकर्सिवली एन्यूमरेबल, बट आई डू नॉट नो वेदर इट इज रिकर्सिव और इट इज नॉट रिकर्सिव। My answer will be may or may not be.
Let us move on to the next question. Next question is the same question. Assume L is RE minus R and rest of the question is same. अब यहां पर आपकी लैंग्वेज recursively enumerable है पर recursive नहीं है. So stop the video and think about the answer. I know that many of you have got the correct answer. That is no. क्यों? क्योंकि मेरी लैंग्वेज रिकर्सिवली एन्यूमरेबल है पर रिकर्सिव नहीं है. रिकर्सिव नहीं है तो मेरे मुझे एक भी ट्यूरिंग मशीन ऐसा नहीं मिलता है जो सारी स्ट्रिंग्स के लिए हॉल्ट करेगा. और इनमें से मैं कोई भी ट्यूरिंग मशीन रेंडमली पिक करूंगा एंड इफ आई आस्क द क्वेश्चन डज टीएमआई ऑलवेज हॉल्ट, माई आंसर विल बी नो. राइट, और एक क्वेश्चन देखते हैं. और तीन क्वेश्चन है. लेट अस सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. लेट टीएम इज अ ट्यूरिंग मशीन. Is L of TM a recursively enumerable language? Is L of TM a recursive language? Is L of TM RE minus R? अब मुझे तीन क्वेश्चन पूछे हैं और सिर्फ एक इंफॉर्मेशन दी गई है. इंफॉर्मेशन क्या है? ये जो TM है ये ट्यूरिंग मशीन है. Now what is L of TM? L of TM is nothing but the language generated by ट्यूरिंग machine. What is the language generated by Turing machine? It is nothing but the set of strings which are accepted by Turing machine. Right? So, is L of TM a recursively enumerable language? तो हमने पढ़ा था language recursively enumerable होने के लिए आपको उस language का एटलीस्ट एक Turing machine मिलना जरूरी है और यहां पर वो दिया गया है. So, by default, the answer of first question will be yes. What will be answer of second question? Is L of TM a recursive language? अब मुझे बताया गया है ये इस language का Turing machine है, लेकिन मुझे कुछ बताया नहीं गया है whether that Turing machine always halt or not. So answer to this question will be may or may not be. Next, is L of TM RE minus R? अब आप समझो RE minus R मतलब recursively enumerable है, लेकिन whether it will be recursive, whether it will not be recursive. अगर आपका recursive language का आंसर yes आता है तो RE minus R का आंसर क्या आएगा? No. अगर आपका recursive language का आंसर yes आता है तो RE minus R का आएगा No. अगर recursive language का आंसर no आता है तो RE minus R का क्या आएगा? Yes. लेकिन मुझे यही नहीं पता है कि मेरी लैंग्वेज recursive है कि नहीं है, तो RE minus R में भी क्या आएगा? May और may not be. Right? Next question. Let TM is a Turing machine which halts for every string. Is it recursively enumerable? Is the language generated by Turing machine is recursively enumerable? Is it recursive? Is it RE minus R? Think about the question. What answer you got? Is the language generated by Turing machine recursively enumerable? The answer is yes. Language recursively enumerable होने के लिए उसका Turing machine होना जरूरी है, तो वो तो दिया गया है. अब यहाँ पर मुझे ये भी दिया गया है that this Turing machine holds for every string. So the language recursive भी हो गई. अगर मेरी language recursive है तो क्या वो RE minus R होगी? No. Because मुझे एटलीस्ट एक ट्यूरिंग मशीन ऐसा मिल रहा है जो सारी स्ट्रिंग्स के लिए हॉल्ट करे, तो आपकी लैंग्वेज RE माइनस आर में नहीं होगी क्योंकि आपकी लैंग्वेज आर में है. समझे? लास्ट क्वेश्चन. दिस क्वेश्चन मे कंफ्यूज यू बट एट द एंड इन एक्सप्लेनेशन आई विल रिमूव योर कंफ्यूजन. लेट TM बी अ ट्यूरिंग मशीन विच गोज इन टू एन इनफाइनाइट लूप फॉर सम स्ट्रिंग एक्स. Is the language generated by Turing machine recursively enumerable? Is L of TM recursive? Is L of TM RE minus R? So I am very much sure that you all will get the answer of first question. The answer is yes. Language recursively enumerable होने के लिए मुझे उसका Turing machine मिलना जरूरी है जो मिल गया है. But what about the answer of recursive language? I know that many of you will say that the language is not recursive because यहाँ पर मुझे दिया गया है that language is going into an infinite loop, but that is not the case. The answer is may or may not be. And similarly for
are minus r? The answer is may or may not be. Now let me explain you why the answer of this question is may or may not be. Question mein kya diya hai? TM is a Turing machine which goes into infinite loop for some string x. अब समझिए कि मुझे मान लो इस ट्यूरिंग मशीन के बारे में बोला गया है TM3 कि TM is a Turing machine which goes into an infinite loop for some string x. तो ये ट्यूरिंग मशीन जो लैंग्वेज जनरेट करता है क्या वो लैंग्वेज रिकर्सिव है? अब मुझे सिर्फ इस ट्यूरिंग मशीन के बारे में बोला गया है, मुझे इस लैंग्वेज के बाकी काफी सारे ट्यूरिंग मशीन्स पॉसिबल हो सकते हैं उनके बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है. अब उनका जो इस लैंग्वेज का जो दूसरा ट्यूरिंग मशीन पॉसिबल है वो शायद किसी स्ट्रिंग्स, वो शायद सारी स्ट्रिंग्स के लिए होल्ड करता हो. अगर वो सारी स्ट्रिंग्स के लिए होल्ड करता है तो वो लैंग्वेज रिकर्सिव हो जाएगी. और ऐसा भी तो हो सकता है कि उस लैंग्वेज के बाकी के जितने भी ट्यूरिंग मशीन्स है वो एक भी स्ट्रिंग के लिए होल्ड ना करते हो तो वो लैंग्वेज बन जाएगी नॉट रिकर्सिव. आई होप यू आर गेटिंग. मुझे यहां पर किसी एक ट्यूरिंग मशीन के बारे में बताया गया है, मान लो वो ट्यूरिंग मशीन है TM3. अब मैं बोलता हूं इस लैंग्वेज के ये TM1 TM2 काफी सारे ट्यूरिंग मशीन्स है, तो ये सारे ट्यूरिंग मशीन जो लैंग्वेज जनरेट करेंगे और एल्स ये सारे ट्यूरिंग मशीन जो स्ट्रिंग्स एक्सेप्ट करेंगे वो तो सेम होगी. मतलब ये ट्यूरिंग मशीन जो लैंग्वेज जनरेट करेगी वो लैंग्वेज सेम होगी. अब मुझे सिर्फ TM3 के बारे में बताया गया है कि ये ट्यूरिंग मशीन इन्फाइनाइट लूप में जा रहा है, बट मुझे इस लैंग्वेज के बाकी के ट्यूरिंग मशीन के बारे में कोई जानकारी नहीं है, इसीलिए मेरा आंसर क्या आएगा? मे और मे नॉट बी. सो आई होप यू अंडरस्टूड द कंसेप्ट ऑफ रिकर्सिव एंड रिकर्सिवली एन्यूमरेबल लैंग्वेजेस वेरी वेल. थैंक यू वेरी मच.